दुनिया के ऊपर मां के प्यार का कोई बदल मौजूद है? वो कहते हैं कि समंदर की पाताल तक तो शायद कोई पहुंच गया हो, लेकिन मां के प्यार का किनारा आज तक किसी को नहीं मिला। मां जब बोलती है तो उसके लहजे में जिब्रील बोलता है। मां जब मुस्कुराती है तो लगता है जन्नत की सारी कलियां खिल उठी हैं। मां जब प्यार से देखती है तो लगता है आसमान से रहमतें उतर रही हैं। अल्लाह की रहमतों का मुजस्सम रूप देखना हो तो वो मां के प्यार का रंग